الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منه رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأسلموا عليهم وكفى بالله حسيبا اور تم کم عقلوں کو اپنا مال مت دو جو مال اللہ رب العزت نے تمہارے لیے مائے زندگی بنایا ہے اور تم ان کو کھلاؤ اور پہناؤ اور ان سے بھلی بات کہو اور یتیم اور چھوٹے بچوں کو آزماؤ یہاں تک کہ وہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائیں پھر تم ان میں محسوس کرو عقل کو ہوشیاری کو تو ان کا مال ان کے سپرد کر دو اور نہ کھاؤ ان کے مالوں کو اسراف کر کے اور جلد بازی کر کے اس اندیشے سے کہ وہ بڑے ہو جائیں گے اور تم میں جو بے نیاز ہو مالدار ہو اس کو چاہیے کہ ان کا مال کھانے سے بچے اور جو تندرست ہو تو وہ بھلائی اور جائز طریقے سے کھا سکتا ہے پھر جب تم ان کو ان کا مال دینے لگو تو اس پر گواہ بنا لو اور اللہ رب العزت حساب کرنے کے لیے کافی ہے اس سے پہلے کی آیات میں جو گزشتہ تقریباً 3 ہفتے پہلے پڑھی گئی تھی 3 ہفتے سے درس کا سلسلہ موقوف تھا 3 ہفتے پہلے جو آیات پڑھی گئی تھی اس میں عورتوں کے مہر کی ادائیگی سے متعلق اور یتیم بچوں کے مال کی ادائیگی سے متعلق آیات تھی جن میں کہا گیا تھا کہ یتیم بچوں کا مال مت کھاؤ ان کے سپرد کر دو اور عورتوں کا حق کے مہر بھی ان کو مکمل طریقے پر دے دو ان آیات کے اندر اسی حکم کو آگے بڑھاتے ہوئے اللہ رب العزت نے یہ بیان کیا ہے کہ جو جن لوگوں کی عقل ناقص ہوتی ہے وہ چاہے یتیم بچے ہوں چاہے یتیم نہ ہو لیکن نابالغ ہو نا سمجھ ہو اور اسی میں عورتیں بھی شامل ہیں ان کو اپنا کل مال سپرد مت کرو یتیم بچے اگر کفالت میں ہیں تو ان کے سمجھدار ہونے تک مال اپنے ہی قبضے میں رکھو آگے پیچھے کی آیات کو دیکھ کر بعض مفسرین نے بیان کیا ہے کہ یہ حکم صرف یتیم بچوں سے متعلق ہے لیکن اکثر مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ حکم صرف یتیم بچوں سے متعلق نہیں ہے بلکہ جو بھی لوگ ناسمجھ ہوں وہ چاہے یتیم بچے ہوں چاہے یتیم نہ ہوں چھوٹے ہوں ایسی طریقے سے بالغ ہونے کے بعد بھی بہت سے بچوں میں سمجھداری نہیں ہوتی ہے مال سے متعلق ان تمام لوگوں کے بارے میں کہا گیا کہ ان کو مال سپرد مت کرو السفہاء کہتے ہیں وہ لوگ جن کی عقل ناقص ہے عقل ناقص چھوٹا ہونے کی وجہ سے بھی ہوتی ہے اور کبھی کبھی بالغ ہونے کے بعد بھی کچھ لوگوں کی عقل میں تیزی بہت دیر سے آتی ہے
और इसी तरीके से औरतें, तुम उनके हाथ में कुल माल सुपुर्द करके मोहताज मत बन जाओ। जैसे हम लोगों के यहाँ पर बहुत सी जगहों पर ये रिवाज है कि अपना कुल माल औरतों को सुपुर्द कर देते हैं और घर चलाने का निजाम उनके हाथ में होता है, ये भी शरीयत के मिजाज के खिलाफ है। आदमी मर्द जिम्मेदार है, निगरा है, उसको माली जिम्मेदारी भी अपने ही पास रखना चाहिए और उनको औरतों को बकदर जरूरत जरूरत के मौके पर ही देना चाहिए। कुल माल उनके सुपुर्द कर देना शरीयत के मिजाज के खिलाफ है, इसलिए कि जाहिर है कि वक्ल के तौर पर नाकिस है। जिस माल को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारे लिए माया जिंदगी बनाया, माल जिंदगी गुजारने के लिए दुनियावी जिंदगी के लिए बहुत अहम चीज है। अगर से शरीयत ने बाज जगहों पर कुरान और हदीस में माल की मजम्मत बयान फरमाई है तो माल बुरी चीज है, लेकिन इससे पहले कि किसी दर्स के अंदर बताया गया है कि बुरा होना अलग लिहाज से है और जरूरत और अच्छा होना अलग लिहाज से। अगर कोई शख्स चाहे कि माल को बगैर जिंदगी गुजार ले, ये मुश्किल चीज है, उसके लिए जिंदगी गुजारना मुश्किल होगा। तो माल की बहुत अहमियत भी बयान की गई इसी आयत में, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको माया जिंदगी बताया, मतलब जिंदगी उसके ऊपर मौकूफ है। इसलिए इंसान को माल की अहमियत जानते हुए माल जरूरत के मुताबिक खर्च करने के साथ साथ उसको आइंदा के हालात के लिए कुछ जमा भी रखना चाहिए ताकि कभी मुसीबत के वक्त काम आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी रिवायात में इसकी भी तरगीब दी है कि फ़क्र बहुत बुरी चीज़ है। फ़क्र और गुर्बत के इंसान को कभी कभी बेदीनी और बेईमानी तक पहुँचा देती है। ये शरीफ में है कि माल हिफाजत से रखो कमली इसकी के वो वक्त आए कि आदमी माल के लिए अपने दीन को बेच देगा, तो इसलिए आदमी पर ऐसा वक्त ना आए उससे पहले माल हिफाजत से रखना चाहिए। अगर तुम्हारे मातहती में छोटे बच्चे और यतीम बच्चे हैं तो अपने पास रख करके उनको खिलाओ, उनको पहनाओ, उनकी ज़रूरत में खर्च करो, और अगर वो कब लाज वक्त माल का मुतालबा करने लगे, अभी वो छोटे हैं और उससे पहले बड़े होने से पहले ये कहने लगे कि हमको हमारा माल दे दो, तो कूलु लहुम कौलन मारूफा, उनसे अच्छी बात कह दो, मतलब उनको समझा दो कि अभी तुम माल पर कब्जा करने की तुम्हारी उम्र नहीं है, माल तुम लेकर गाय कर दोगे। इस तरीके से उनसे अच्छी बात कह करके उनको समझा करके माल उनके सुपुर्द ना किया जाए। वबतरुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुल निकाह, और यतीम बच्चों को आजमाते रहो। आजमाने का मतलब यह है कि वक्तन फौक्तन उनके उनसे कोई सामान मंगा लो, उनसे कोई सौदा करवा लो, ताकि तुम्हारे समझ में आए कि अब ये माल देने के लायक हुए या नहीं हुए, हम माल इनके सुपुर्द कर सकते या नहीं कर सकते। ये उसी वक्त मालूम होगा जब तो उनसे कभी कभी मामला करवाए जाए और उनसे काम काज लिया जाए। तो यतीम बच्चों को माल सुपुर्द करने से पहले उनको आजमाओ, जब छोटे हों तब भी आजमाओ, बालिग होने से पहले की उम्र हो उस वक्त भी उनको आजमाओ, और ऐन जब बालिग हो जाए और माल उनके सुपुर्द करना हो तब भी उनको आजमाओ कि ये माल देने की उम्र में पहुंच गए या नहीं पहुंच गए। इसलिए कि जरूरी नहीं कि अगर बालिग हो जाए तो अब कभी कामिल हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा जब वो निकाह की उम्र को पहुंच जाए, निकाह की उम्र को पहुंच जाए, इसका लफ्ज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस्तेमाल किया है, बालिग होना नहीं कहा है। बालिग होने की कोई उम्र शरीयत में खास तौर से मुतय्यन नहीं। अगर बुलूगत की अलामत जो होती हैं मर्द औरत के अंदर, वो 12 साल 13 साल 14 साल में जब भी अलामत जाहिर हो जाए उस वक्त वो बालिग शुमार होते हैं, और अगर कोई अलामत ना पाई जाए तो 15 साल की उम्र है कि 15 साल में दोनों लड़की और लड़के बालिग कहलाते हैं। तो निकाह की उम्र से मुराद वही बुलूगत की उम्र है कि जब वो बालिग हो जाए तो उनको आजमाओ, और उसके बाद भी अभी माल सुपुर्द मत करो, बल्कि ये देखो कि उनमें रुष्ट है या नहीं, होशियारी है या नहीं है। बालिग होने के बाद भी अगर उनके अंदर होशियारी ना हो, माल किस जगह खर्च करना है किस जगह नहीं खर्च करना है, अगर उनकी समझ पैदा हो जाए तभी उनको माल सुपुर्द करो, वरना माल सुपुर्द मत करो, इसलिए कि वो उसको जाया कर देंगे।
बहुत से फुकहा ये फरमाते हैं कि अगर किसी की 30 साल 40 साल होने के बाद भी अगर होशियारी पैदा ना हो तो उनके माल सुपुर्द ही नहीं किया जाएगा। जब कभी होशियारी आएगी माल खर्च करने की और तसर्रुफ करने की, जब दिया जाएगा। लेकिन इमाम आजम मुनीफर रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं कि 15 साल बालिग होने की उम्र और उसके बाद मजीद 10 साल 25 साल होने तक के उनकी होशियारी और अक्ल के मुकम्मल होने का इंतजार करें, उसके बाद भी अगर अक्ल में नुक्स समझ में आता है तब भी उनका माल उनके सुपुर्द कर दें और उनके हवाले कर दें। इसलिए कि आमतौर से 25 साल की उम्र में होशियारी पैदा हो जाती है, अक्ल पैदा हो जाती है। लेकिन अगर कोई मजनून हो, बिल्कुल पागल हो और माल की बिल्कुल तमीज ना हो अच्छे बुरे की, तो फिर माल उनके सुपुर्द नहीं किया जाएगा। ये फरमाया फ़ैन आनस्तु मिन्हुम रुश्दन, जब तुम उनमें होशियारी महसूस करोगे, वो होशियार हो गए हैं, फदफ़ऊ इलैहिम अमवालहुम, तो फिर उनके माल उनके सुपुर्द कर दो, उनके हवाले कर दो। वला तअकुलूहा इसराफन व बिदारन अन यकबरू, यतीमों का माल ना खाओ इसराफ करके और जल्दबाजी करके। पीछे भी ये आयत गुजरी है इस तरह की, वला तअकुलू अमवालहुम, कि यतीमों का माल ना खाओ। हमारी परवरिश में अगर यतीम बच्चे हों और उनको विरासत का माल मिला हो, मसलन हमारे किसी भाई का इंतकाल हो गया, सगे भाई का, उनके छोटे बच्चे हैं, अब जाहिर सी बात है कि वो माल के विरासत के हकदार वही बच्चे हैं और उनको संभालने के जिम्मेदार हम हैं, हम चाचा या बड़े अब्बू हैं, तो उसके संभालने के जिम्मेदार हम लोग हैं और माल के वारिस बच्चे हैं, तो ये जो माल विरासत उनको मिला है वो यतीम है, वो उसकी हिफाजत नहीं कर सकते। तो हमको हुक्म दिया गया कि अगर हमारे खानदान के, हमारे रिश्तेदार के यतीम बच्चों हों, यतीम बच्चे हों और उनके पास माल हो जो उनको विरासत में मिला हो, तो उसको हिफाजत से रखो, उसको खा पी कर खर्च मत कर दो। ये सोच कर कि अभी अगर माल बाकी रहेगा और ये बड़े हो गए तो उनको देना पड़ेगा, इसलिए पहले ही खा पी कर खत्म कर दो। इससे शरीयत ने मना किया है कि वला तकुरुमा इसराफन, इसराफ करके उनका माल ना खाओ और जल्द करके इस अंदेशे से कि वो बड़े हो जाएंगे तो उनको देना पड़ेगा। अगर किसी की परवरिश में यतीम बच्चे हों, कुरान शरीफ ने दो हालतें बयान की है, अगर वो शख्स खुद मालदार है, बेनियाज है, यानी उसको यतीम बच्चों के माल में माल को इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, अपना ही माल खा पी कर अपने को अपने आप पर खर्च कर सकता है, तो उसको चाहिए कि यतीम बच्चों का माल बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करे, अपना ही माल अपने ऊपर खर्च करे। लेकिन अगर कोई शख्स ऐसा हो कि परवरिश में यतीम बच्चे हैं और यतीम बच्चों का बड़ा कारोबार है, जो उनके वालिद छोड़ करके गए हैं, कारोबार है, जायदाद है, उनको संभालना मुस्तकिल एक जिम्मेदारी है और संभालने वाला खुद तंदरुस्त है, उसको संभालने में उसका वक्त सर्फ होगा, उसकी उसका वक्त टाइम सर्फ होगा, ऐसे शख्स के लिए शरीयत ने गुंजाइश दी है कि अगर तुम उनके माल को संभालने के लिए अपना वक्त लगाओ और अपनी सलाहियत लगाओ तो उसमें से बतौर उजरत से कुछ ले सकते हो। अगर तंदरुस्त हो, जब अगर तुमको जरूरत नहीं है, तुमको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद ही नवाजा है, तो यतीम बच्चों के माल की हिफाजत वैसे ही करो बगैर किसी उजरत के और उनका माल खाने से बचो। लेकिन अगर तुम खुद तंदरुस्त हो और तुमको उनका माल संभालने की जिम्मेदारी दी गई है, संभालने में तुम्हारा वक्त सर्फ होता है, तो तुम जायज तरीके से उजरत के तौर पर उसमें से कुछ इस्तेमाल कर सकते हो। और जब तुम उनको उनका माल देने लगो, जब कभी भी वो बालिग हो जाएं, समझदार हो जाएं और यतीम बच्चों का माल उनके सुपुर्द करो, तो उस पर गवाह बना लो। गवाह बनाने का मामला तो शरीयत ने हर मामले के अंदर रखा है। तुम किसी से लेन देन करो, कर्ज का लेन देन हो या और कोई बड़ा लेन देन हो, तो उस पर किसी को गवाह बना लो। यहाँ पर खास तौर से हुक्म दिया गया इसलिए कि एक लंबे जमाने से माल तुम्हारे कब्जे में था, अब वो तुम्हारे कब्जे से निकल करके दूसरे के पास जा रहा है, कल को ऐसा ना हो कि वही यतीम ये दावा कर दे कि मेरे बड़ा मौसी ने, जिसको मेरे वालिद ने वसीयत की थी और मेरे जो मुरब्बी थे, उन्होंने मेरे माल में खयानत की है, उसको माल सुपुर्द नहीं किया है, तो कल के इस तरह के अंदेशे से तुम बरी रहो। इसलिए जब कभी तुम माल सुपुर्द करने लगो तो तुम उस पर गवाह बना लो, गवाह बना लेना जरूरी है।
ये जो आयत है कि यतीम बच्चों के माल की देख रेख करने वाला अगर तंदरुस्त हो तो उसमें से कुछ खा भी सकता है, इसी आयत से फुकहा और मुहद्दिसीन ने उन लोगों का मसला बयान किया है जो वक्फ के ट्रस्ट और मुतवल्ली होते हैं। वक्फ की जगह है, वक्फ का माल है, मस्जिद है, मदरसा है, इसी तरीके से और भी जो वक्फ की जायदादें होती हैं उसको देखने के लिए, उसको संभालने के लिए बाकायदा मुतवल्ली होते हैं, ट्रस्ट होता है और उनकी जिम्मेदारी होती है। उनका भी वही हुक्म है कि अगर वो ट्रस्ट और वो मुतवल्ली खुद मालदार हैं, बेनियाज हैं, अपना उसकी तमाम जिम्मेदारियों को अदा करके भी अपने माल से अपना कर्ज पूरा कर सकते हैं तो उनको चाहिए कि उसमें से बतौर उजरत कुछ ना लें, फी सबीलिल्लाह काम अंजाम दे। लेकिन अगर जो मुतवल्ली और ट्रस्ट है वो खुद मोहताज हैं, वो मस्जिद की, मदरसे की जायदाद की, अमलाक की देख रेख करते हैं, जिम्मेदारियां संभालते हैं, उसका तमाम तर काम अंजाम देते हैं और वो तंदरुस्त हैं, तो वो भी बतौर उजरत के उस वक्फ के माल से अगर तनख्वाह लेना चाहें, उजरत लेना चाहें तो ले सकते हैं। लेकिन वही उजरत जो तमाम लोगों को मालूम हो और जो जितने ट्रस्ट हैं, मुतवल्ली हैं, कमेटी है, उन लोगों की इजाजत से, उन लोगों के इल्म से जाहिर करके बतौर उजरत के ले सकते हैं, खयानत करके लेना दुरुस्त नहीं है। आखिर में फरमाया वकफा बिल्लाही हसीबा, अल्लाह ताला हिसाब किताब करने के लिए काफ़ी है। यानी पीछे जितने भी माल से मुतालिक मसायल बयान किए गए, यतीम बच्चों का माल है, औरतों के महर के हुकूक हैं, इसी तरीके से छोटे बच्चों के अमवाल हैं, अगर तुम्हारे पास हैं तो उनका बहुत बारीकी से हिसाब किताब रखो, माली मामलात के अंदर भी जरा भी खुर्द वुर्द मत करो, वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत हिसाब करने के लिए काफ़ी हैं। हम अगर हिसाब के अंदर खुर्द वुर्द करेंगे और नाजायज तरीके से माल को सर्फ करेंगे ये सोच कर के कोई देखने वाला नहीं है, नहीं यतीम का जिम्मेदार हूँ, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास मुकम्मल हिसाब होगा और क़यामत के दिन एक एक पैसे का एक एक रुपये का हिसाब वाजे कर दिया जाएगा। इसलिए डराने के लिए आखिर में कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तमाम तर हिसाब के लिए काफ़ी है। نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين